एक गोदरेज का वॉशिंग मशीन खरीदे थे, जिसका इंस्टॉलेशन अपने ऑटोमेटिक अपने आप ही कर लिए थे। कंपनी से नहीं बुलाया था कोई लड़का को। हम जब गए तो बोले हैं बहुत मशीन साउंड कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है। जिसमें चारों जो नट था वो नट खुला ही नहीं था। ये चारों नट जो होता है वो शिफ्टिंग के लिए देता है। कहीं से मशीन शिफ्ट करना होगा, यहाँ से कहीं दूसरी जगह ले जाना होगा, बस शिफ्ट करने के लिए 4 नट देता है। ये नट चारों नट खोलेंगे, खोलने के बाद में एक कैप देता है, वो कैप लगा कर उसके बाद में चलाएंगे तो स्प्रिंग में जो हिलने कंपन का बीमारी है, मशीन बहुत कंपन करता है। ये चारों नट खोल दिए।